तो दोस्तों, अभी मैं सेकंड एसी ट्रेन में हूँ, लेकिन कई बार आपको यहाँ सोने को नहीं मिलता है, स्पेशली जब आपकी नींद बहुत पतली हो। अभी जैसे मैं कंपार्टमेंट के अंदर घुसूंगा और ये रात के 12 बज रहे हैं, मेरी नींद टूट चुकी है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग कराटे की आवाज़ ले रहे हैं। आइए मैं आपको सुनवाता हूँ। तो भले ही आपने सेकंड एसी का टिकट लिया हो, जरूरी नहीं है कि आपकी नींद अच्छे से आएगी, क्योंकि यहाँ बहुत सारा डिस्टर्बेंस भी हो सकता है। दिस इज द सैड रियलिटी ऑफ इंडियाज रेलवे, बट व्हाट कैन वी डू।